हेलो गाइस, आज मैं फायर ट्रक का चीट कोड बताने जा रहा हूँ। आप सभी देख सकते हैं, जैसे कि हम लगा रहे हैं नंबर, अभी 606 का है। अब देखिए गाड़ी आ चुका है और ये गाड़ी अब हम दिखा रहे हैं। ये अब जाकर हम चढ़ के अब आपको चला के ड्राइविंग करके आपको दिखा रहे हैं। देखिए कितना मुश्किल है, बहुत बड़ा गाड़ी है इतना कि देखिए अभी हम चला रहे हैं, ड्राइव कर रहे हैं हम सब। देखिए ये गाड़ी का नक्शा देखिए।